तो गाइस चलते हैं बहन के घर और करते हैं दानशी का बर्थडे सेलिब्रेट। चलो जी, आ जा भाई। तो लो जी, आ गए हैं हम बहन के घर। जाते हैं अंदर और देखते हैं क्या सीन है। चलो जी। ऑलराइट गाइस, वेलकम टू माय चैनल। करते हैं आज एक नई वीडियो की शुरुआत। तो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, जैसे प्रॉमिस किया था, कि दानशी के बर्थडे का व्लॉग, जिसमें हमने अनबॉक्सिंग दिखाई है आपको थोड़ी बहुत। और आप भी सोच रहे होगे रात में क्या कर रहा है। रात में मैं सिर्फ इंट्रो शूट कर रहा हूँ और एक प्रॉपर व्लॉग तो अब फिर नेक्स्ट में होगा, क्योंकि इसमें तो अभी दानशी के बर्थडे का ही चल रहा है सीन। और आपको इसमें अनबॉक्सिंग होगी, इसमें गिफ्ट्स की, दानशी जो कर रहा है, और उसमें आपको उसके रिएक्शंस दिखेंगे कि उसके कैसे रिएक्शंस थे। और देखते हैं, करते हैं आज का व्लॉग स्टार्ट। देखिए, एंड मेक श्योर गाइस टू लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट, क्योंकि मैंने देखा व्यूज़ आ रहे हैं बट लाइक्स नहीं हो रहे। लाइक्स आ रहे हैं तो व्यूज़ नहीं हो रहे, और सब्सक्राइब तो कोई कर ही नहीं रहा ना। तो सब्सक्राइब भी कर दो यार, आपका भाई ने इस चैनल स्टार्ट किया है, थोड़ा सा सपोर्ट तो दिखा दो। A few moments later.
Hey guys, तो कैसा लगा व्लॉग? आई होप अच्छा लगा होगा। दानशी वॉज वेरी हैप्पी फ्रॉम हिज गिफ्ट्स एंड ऐसे ही देखते रहिए। मिलते हैं फिर आपको एक नए दिन में नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए दैट्स इट फॉर नाउ। रोकेगा कौन बे? दिल्ली वाले लड़के हैं, जिंदा बेच के खा लेंगे। तू भाई बनेगा, तेरे सारा खाना पीना अपनी जेब से